इन सवैयों से आपने मीठी रेसिपी तो बहुत बनाई होगी, लेकिन आज की ये रेसिपी मीठी नहीं बल्कि नमकीन और मज़ेदार होगी, वो भी बगैर किसी चिकन गोश्त के। हम रेसिपी बनाएंगे। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे सबसे पहले तो आपने क्या करना है, सवैयाँ लेनी है। यहाँ पे मैंने 3 मुट्ठी भर भर के ना सवैयाँ लेनी है। यहाँ पे मैं बारीक सवैयाँ यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें ना तो इसमें थोड़ी सी मोटी आती है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपने किसी भी देशकी में पानी रखना है। जैसे ही पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए, नमक आपने डालना है, साथ ही इसके अंदर सवैयाँ हम ऐड कर देंगे। जैसे ही आप देखेंगे कि सवैयों में एक बॉयल आएगा ना पानी में, तो आपने फ़ौरन से चूल्हे की आंच बंद कर देनी है और उसके बाद इसको स्ट्रेनर में डाल देना, इसका जितना भी एक्स्ट्रा पानी है ताकि वो निकल जाए। और यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ इसकी कंडीशंस को बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, क्योंकि ये बहुत बारीक होती है। ये एक बॉयल में ही अच्छी खासी जो है वो कुक हो जाएगी। अच्छा जी, यहाँ पे गरम गरम ही एक बाउल हम लेंगे, उसमें हम शामिल कर लेंगे और यहाँ पे इसको ठंडा करने का वेट नहीं करेंगे। इसमें स्पाइसेस डालेंगे। नमक हाफ़ टी स्पून यूज़ कर रही हूँ। साथ ही यहाँ पे सोया सॉस डालेंगे, जो कि 2 टेबलस्पून में यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। ठीक है। इसके साथ ही हम यूज़ करेंगे ब्लैक पेपर, जो कि 1 टीस्पून हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे स्पाइसेस आप अपने लिहाज से रख सकते हैं, लेकिन थोड़ी सी ज़्यादा स्पाइसेस यूज़ कीजिएगा तो आप बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे। कॉर्नफ्लोर हम यूज़ करेंगे 2 टेबलस्पून। उसके बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर देना है, ताकि यहाँ पे ना सवैयों की कॉर्नफ्लोर के साथ अच्छी सी बाइंडिंग हो जाए। कॉर्नफ्लोर अगर आपके पास नहीं है तो इसकी जगह आप ना 1 टेबलस्पून चावल का आटा भी शामिल कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे अगर आप स्पून से मिक्स ना हो ना तो आप हाथ का भी यूज़ कर सकते हैं। अब आपने एक पैन लेना है, उसमें थोड़ा सा 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल शामिल करना है। ये तमाम सवैयाँ इसके अंदर हम शामिल कर लेंगे और इन सब को ना आपने एक रोटी की तरह इसकी शेप देनी है, बहुत ही प्यारी सी। अच्छा, किसी चम्मच या स्पैचुला से ना अच्छी सी शेप ना बन रही हो तो यहाँ पे आप हाथों का यूज़ भी कर सकते हैं। बस आपने ख्याल रखना है कि सवैयाँ जो है ना थोड़ी सी ठंडी होनी चाहिए। अच्छा जी, यहाँ पे मैंने प्यारी सी शेप दे दी और साथ ही चूल्हे की फ्लेम मैंने बिल्कुल स्लो रखी है, ताकि इसका बहुत ही प्यारा सा गोल्डन सा कलर आ जाए और साथ ही अच्छे से ना एक तरफ से ये क्रिस्पी इसमें आ जाए। अच्छा जी, यहाँ पे मैं ना दूसरी साइड भी ऊपर कोई भी आप प्लेट रख के ना इसको दूसरी तरह से पलट लेंगे, तो इस तरह आपकी ये जो भी रोटी है, सवैयों की रोटी, ये बिल्कुल भी टूटेगी नहीं। अच्छा जी, अब आपने क्या करना है, सेम वही पैन लेना है, उसमें दोबारा से 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे। साथ ही यहाँ पे कुछ वेजेस में यूज़ कर रही हूँ, जिसमें शिमला मिर्च है, साथ ही प्याज है और थोड़ी सी ना यहाँ पे रेड मैंने चिली यूज़ की है। उसको आपने अच्छे से सौटे करना है, यानी चूल्हे की फ्लेम जो है ना आपकी यहाँ पे हाई होनी चाहिए। 1 मिनट तकरीबन आपका इस काम में लगेगा। साथ ही जी 1 टेबलस्पून यहाँ पे हम सोया सॉस को शामिल करेंगे। चूल्हे की फ्लेम यहाँ पे आपने थोड़ी सी मीडियम रखनी है। यहाँ पे 1 टेबलस्पून हम यूज़ करेंगे चिली सॉस का। इसको आपने अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ बताती चलूँ, अगर आपको स्पाइसेस ज़्यादा पसंद है ना, इसी स्टेज पे ना आप इसको डायरेक्ट जो है वो सर्व कर सकते हैं, वरना इसमें मज़ीद स्पाइसेस भी आप इसमें शामिल करेंगे। जैसे कि सबसे पहले ब्लैक पेपर है, वो हम यूज़ करेंगे 1 टीस्पून। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं ना तो स्पाइसेस थोड़े से लाइट रखिएगा, लेकिन बच्चे भी आपके ये बहुत शौक से खाएँगे और इसकी फरमाइश करेंगे। ठीक है। यहाँ पे मैं 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर शामिल कर रही हूँ। इसको अच्छे से पानी में मैंने मिक्स कर लिया था। ये पार्ट आप स्किप भी कर सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि स्पाइसेस थोड़ा सा मुझे ज़्यादा लग रहा था, इस वजह से यहाँ मैंने कॉर्नफ्लोर का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो इस पार्ट को टोटली आप स्किप करके ना इस सॉस के साथ भी ना इसको सर्व कर सकते हैं। अच्छा जी, यहाँ पे कॉर्नफ्लोर का कच्चापन थोड़ा सा ख़त्म हो जाए, इसको अच्छे से आपने मिक्स करना है। अच्छा जी, यहाँ पे मज़ेदार सी वेजिस सॉस हमारे पास रेडी हो गई है। अब आपने क्या करना है, सवैयों की रोटी लेनी है। उसके बाद इसके ऊपर आपने जितनी भी शामिल करनी है, ये आपकी मर्ज़ी है, साथ-साथ भी शामिल कर सकते हैं या आप थोड़ी-सी भी ना शामिल करके उसको सर्व कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत मज़ेदार होगा। आपने ज़रूर इसको ट्राई करना है। बड़े-बड़े रेस्टोरेंट में इसी सवैयों को यूनिक स्टाइल से बना के बहुत ही महंगे प्राइसेस में जो है वो सेल किया जाता है। आपने घर में बहुत ही सस्ते तरीके से आपने इसको बनाना है, खुद भी इंजॉय करना है, अपने साथ अपने बच्चों को भी इंजॉय करना आना है। और मुझे फीडबैक ज़रूर सेंड कीजिएगा कि आपको ये मज़ेदार सी सवैयों की सॉस विद मज़ेदार सवैयों की रोटी कैसी लगी है। और इसके साथ अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं इसी तरह मज़ेदार सी वीडियो के साथ, मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।